उनकी लाइन में आना और बोल का डायरेक्शन देखना और जब तक बोल ना आ जाए तब तक ध्यान से, ठीक है। अब पहले हम सीखेंगे स्टार्ट लेना। स्टार्ट लेना कई लोग गलती करते थे कि स्टार्ट ऐसे करते खड़े खड़े ऐसे कर लेते, ऐसे नहीं करना, ठीक है। तुझे अभी देख खाली कर, जो राइट की है वो अपना लेफ्ट वाला पैर निकालेगा, लेफ्ट की है वो राइट वाला पैर निकालेगा, ठीक है। है ना, तू लेफ्ट वाला देख, मैं तेरे को राइट ही में समझाता हूँ। इधर देख, ये देख, ये लिया, ये स्टार्ट हो गया। आगे जाता है ऐसे करके सामने रुकना है। वो कहाँ आ रही, किस डायरेक्शन में आ रही है, इधर आ रही है या इधर आ रही है, ठीक है। अब चल इधर से स्टार्ट दे, रुक, हाँ ये दोबारा दोबारा, बस हल्का सा इतना सा। अब चल स्टार्ट ले यहाँ से, हाँ हाँ ये दोबारा मेरे साथ चल, ये हाँ दोबारा